the Clad Possible YouTube channel. Let's start discussing the most important articles from the previous week of the month of March. So the first one that we are going to talk about are important days and themes, and it's rather simple for us because there are just 3 days that we need to learn about: the 14th, the 15th, as well as the 16th of March. Now, the 14th of March is associated with rivers, so it is the International Day for the Action for Rivers, and the key word that I need to keep in mind from the theme is water. The next one is World Consumer Rights Day, and of course, Consumer Rights Day mein hamare theme mein ek to consumer hum learn kar lenge, aur fair and responsible AI, right? Fair and responsible, fair or responsible consumer, Consumer Rights Day. And the 16th of March is National Vaccination Day, and vaccination ka theme inhone kya rakha hai? Vaccines work for all. So this is rather simple to learn, I think. We can very easily go ahead. Now we are going to talk about a lot of people who have come in news. Now you have to understand that some of them require a dedicated video, which I will make. But as of now, the very first one comes from the Election Commission of India. We know that Arun Goyal retired before time. And we do, of course, know that since abhi to Lok Sabha ki election ki date bhi aa gayi hai, तो उससे पहले दो इलेक्शन कमिश्नर्स को अपॉइंट किया गया है, एंड द नेम्स ऑफ दोज टू पीपल आर ज्ञानेश कुमार एंड सुखबीर सिंह संधू. वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. सो हेंस आई एम गोइंग टू मेक अ टॉपिक वीडियो ऑन ऑल द काइंड ऑफ इंफॉर्मेशन दैट वी रिक्वायर फ्रॉम द इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया. बट टिल देन वी विल जस्ट कीप दीज पीपल्स नेम्स इन माइंड. द नेक्स्ट इज आसिफ अली जरदारी. ही इज बिकम द प्रेजिडेंट ऑफ पाकिस्तान. दिस इज हिज सेकेंड टर्म. इन फैक्ट द PM शहबाज शरीफ जो हमने पिछली बार किया था ऑल्सो हैज गॉट हिज सेकेंड टर्म. पाकिस्तान की बात करें तो कैपिटल का नाम कराची नहीं है, इट इज इस्लामाबाद, राइट? सो समटाइम्स वी हैव अ डाउट इन दैट. And finally, of course, बहुत सारे लोग इस्तीफा दे रहे हैं. It seems to be the theme of the month. And another person, Manohar Lal Khattar, who was the Chief Minister of Haryana, he had resigned. And of course, the new one, his name is important, Nayab Singh Saini. Right? He's become the new Chief Minister of Haryana. Okay, let's go ahead. More important people in news. अब यहाँ पे आ गया PM of Palestine. President of Palestine is Mahmoud Abbas, and in 1988, India became one of the first countries to recognize the state of Palestine. Right now, President Mahmoud Abbas has, appointed Mohammed Mustafa as the PM of Palestine. Kindly keep that in mind. Rahul Singh has become the new CBSE chief. This comes from the previous slide. This is not over here. So this is rather simple for us. Rahul Singh will be the one who will be deciding what is to be done in CBSE, right? Achha, now Tamilisai Soundarajan, she has resigned from the post of being a governor of Telangana and also the LG of Puducherry. Now a little bit about governor and LG and all of that is that agar hum governor ke bare mein baat kare to hum state ki baat kar rahe hain, jab hum LG ki baat kare to hum किसकी बात कर रहे हैं, हम यूटी की बात कर रहे हैं. नाउ गवर्नर इज अपॉइंटेड ऑल्सो बाय द प्रेसिडेंट, एंड द टर्म ऑफ अ गवर्नर इज द प्लेजर ऑफ द प्रेसिडेंट. प्लेजर ऑफ द प्रेसिडेंट मतलब कि अगर ये गवर्नर अपना रोल ढंग से ना करे, मतलब इसका रोल क्या होता है गवर्नर का, दे आर बेसिकली अ बैलेंस बिटवीन द यूनियन एंड द स्टेट. दे वर्क फॉर द स्टेट, दे आर द नॉमिनल हेड ऑफ द स्टेट, बट दे आर अपॉइंटेड बाय द प्रेसिडेंट एंड दे विल स्टे इन ऑफिस टिल द टाइम द प्रेसिडेंट, मतलब कि द प्राइम मिनिस्टर एंड काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स बिलीव कि ये क्वाजाई फेडरल स्ट्रक्चर ऑफ आर कंट्री को ढंग से रख पा रहे हैं और ट्रांसपेरेंसी भी दे पा रहे हैं, राइट? सो ये इनका काम होता है. इनका ओथ किसके सामने होता है? ओथ इज बाय द चीफ जस्टिस ऑफ द रिस्पेक्टिव हाई कोर्ट, राइट? जैसे प्रेसिडेंट का चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के सामने होता है. एंड अगर हम रेजिग्नेशन के बारे में बात करें तो यू गेस्ट इट राइट, रेजिग्नेशन इज ऑल्सो एड्रेस्ड टू द प्रेसिडेंट. If I talk about the lieutenant governor, there are two posts beta associated with the UT, या फिर हम शब्द यूज करेंगे administrator, या फिर हम बोलेंगे lieutenant governor. And these people are the ones who are taking care of the union territory. So she was also taking care of Puducherry. So we will again have to learn the name of a new person who comes over here. Right? Okay, more important people. और हम किसके बारे में बात कर रहे हैं?
So the next one is to do with the National Commission for Scheduled Castes. Very, very important. Scheduled caste ko kitna percentage reservation milta hai? 15%. Article 338 of the Constitution mein National Commission for Scheduled कास्ट के लिए प्रोविजंस बनी है. ऐसी 338A में शेड्यूल ट्राइब के लिए कमीशन बनती है और 338B में अदर बैकवर्ड क्लासेस के लिए. मतलब नेशनल कमीशन फॉर शेड्यूल कास्ट एक संवैधानिक बॉडी है, कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है. शेड्यूल कास्ट की देखरेख करते हैं. दे मेक अ रिपोर्ट, दे गिव इट टू द प्रेसिडेंट, प्रेसिडेंट गिव्स इट टू द पार्लियामेंट, बट देयर रिपोर्ट्स आर नेवर बाइंडिंग इन नेचर. All these things are just for your understanding. What you need to learn is Kishore Makwana and of course the article, because you need to know it's a constitutional body. The next one is Vigilance Commissioner. So the body that we are talking about is a Central Vigilance Commission. Bani kab thi? 1964 mein bani thi, based upon the recommendations of a committee called the Santhanam Committee. काम क्या करती है कि अगर करप्शन करते हैं कोई भी सरकारी लोग तो उनके खिलाफ ये एक्शन लेते हैं. अच्छा, इनका चीफ विजिलेंस कमिश्नर इज पीके श्रीवास्तव. सो हु इज दिस गाय? ही इज वन ऑफ द मेंबर्स. ही इज बिकम अ विजिलेंस कमिश्नर. सो जस्ट कीप इट इन माइंड, दिस इज अ न्यू अपॉइंटमेंट. द नेक्स्ट वन इज प्रेजिडेंट ऑफ द पैरालंपिक कमिटी ऑफ इंडिया. हिज नेम इज देवेंद्र झझारिया. Devendr Jhajharia himself got gold medals in the 2004 Athens and 2016 Rio Paralympics. And अगर हम Paralympic Committee of India की बात करें तो ये कौन से year में बना था? 1994. Year से ज़्यादा इंसान का नाम is important. So kindly keep that in mind. The next one is also very, very important. So, आपको पता ही है कि लोकसभा की elections होने वाली हैं, तो कुछ icons वगैरह बनाते हैं Election Commission of India. So, as to, you know, A, create awareness and B, sort of tell people that, you know, now is the time to get out of your homes and finally do something for the country. And by that, I mean actually vote, right? So, Arjuna awardee Sheetal Devi, right, ECI के द्वारा PWD icon बनी है. एक चीज जो आप दिमाग में रख सकते हैं, 3rd December, एवरी ईयर ऑन द 3rd of December वी सेलिब्रेट द इंटरनेशनल डे फॉर पर्सन्स विद डिसेबिलिटी. एंड इफ आई टॉक अबाउट शीतल देवी, देन शी इज द फर्स्ट एंड द ओनली इंटरनेशनल पैरा आर्चरी चैंपियन विदाउट एनी अपर लिम्स, राइट. She received the Arjuna Award in 2023. She received 2 gold medals in the 2022 Asian Para Games in China. Right? So she's become the PWD icon. And this has been done by the Election Commission of India. I'm reiterating this fact. कि ये इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया वाली चीज के लिए अलग से एक हम वीडियो बनाएंगे, क्योंकि काफी चीजें हैं इसके अंदर जो आपको जाननी चाहिए. अच्छा, ये तो आपको पता ही है, ऑनलाइन क्रिएटर्स वगैरह को बहुत सारे अवार्ड्स मिले हैं बाय द गवर्नमेंट. देयर आर 20 कैटेगरीज. यू नीड नॉट लर्न द 20 कैटेगरीज, बट यू शुड आइडली नो दैट दिस इज हैपेंड फॉर द फर्स्ट टाइम, राइट. सो इट इज कॉल्ड द नेशनल क्रिएटर्स अवार्ड. सो दे हैड न्यू इंडिया चैंपियन अवार्ड दैट वॉज गिवन टू अभी एंड न्यू. Best Storyteller Award to Kirtika Govind Sami. Disruptor of the Year to Ranveer Alabadia. Green Champion Award to Pankti Pandey. So, ऐसे करके 20 winners हैं. 20 के 20 का नाम आप नहीं learn कर सकते, मुझे भी पता है. But maybe Disruptor of the Year कर लीजिए, है ना? And secondly, that this is the first edition. Apart from that, other many, many important awards. So, one-liners hai ye. This is more ALIT-oriented than CLAT-oriented. But regardless, hum toh dono ke liye padhai kar rahe hai. Toh hamare liye dono bahut important hai. President Draupadi Murmu ko honorary doctorate mila hai in civil law by the University of Mauritius. There is this Erasmus Prize 2024, a very prestigious prize that has been given to an Indian writer, Amitav Ghosh. Very, very important. Yatin Bhaskar Duggal, he's from LPU, right? And he has won the first prize in the National Youth Parliament Festival that happened in 2024. Ek prize hai jo ki architecture ka Nobel mana jata hai, the Pritzker Architecture Prize that has been given to a Japanese architect, his name is Riken Yamamoto. So Yamamoto is rather easy to learn. Maybe you can just learn the surname, figure it out from the MCQs. And finally, Miss World hua, kahan pe hua? Mumbai mein hua. Indian nahi jeeti, kaun jeeti? Czech Republic ki Kristina
Peskova. I hope I've not messed up her name. Now, how many Indians have got this Miss World Cup title? Six of them. And the very first one was in 1966. It was Rita Faria, right? Okay. So those are your awards, which are important. But a Citizenship Amendment Act maine kar rakha hai. I do not need to do it again and again. But in that particular video, I did not mention two exceptions of the Citizenship Amendment Act. So we can do it right now. The two exceptions being, for the ones who don't know about it, you can watch this video. It is by the name of CAA on Clat Possible YouTube channel. We are going to talk about two exceptions. The first one being Inner Line Permit. Inner Line Permit British ke dwara introduced kiya gaya tha taki ek Indian India mein ghumne firne se pehle permission le, especially in the Northeast. Kyun? Because Northeast was filled with natural resources and the British wanted to take away all of them and did not want us to actually take it. And so hence they came up with this permission that used to be granted to Indians to move around in India. Ab British to chale gaye, lekin ye abhi bhi lagu hai. Kahan kahan pe lagu hai? Arunamami, if you remember, right? So Arunachal Pradesh, Nagaland, Manipur, Mizoram, right? Manipur do baar likh diya gaya hai. So also Mizoram and also Lakshadweep, jo meri humble understanding mein nahi hona chahiye kyunki hame wahan pe to tourism badhana hai. Right, तो यहाँ पे बोला अगर ये सारे के सारे लोग अगर यहाँ इन एरियाज में रह रहे हैं तो नहीं मिलेगी सिटीजनशिप. सिटीजनशिप चाहिए, देन यू नो गो बियॉन्ड दीज एरियाज, वी विल ग्रांट टू योर सिटीजनशिप, बट नॉट हियर. व्हाई? लेस रिसोर्सेज इवन फॉर द रेजिडेंट्स, यू नो. सो वी हैव टू सेव गार्ड देयर इंटरेस्ट्स. वेरी वेरी सिमिलरली फॉर द सिक्स शेड्यूल, इफ यू रिमेंबर, वी डिड इट विद रिस्पेक्ट टू लद्दाख पिछले से पिछले क्लास में, राइट? मे बी मंथली करंट अफेयर्स में हमने किया है फेब्रुवरी में. तो यहाँ पे भी यू नो ये ट्राइबल एरियाज हैं, ये सारे असम, मेघालय, मिजोरम, त्रिपुरा के ट्राइबल एरियाज, बोडो एंगलोंग एरिया, गारो खासी जयंतिया एरिया, मिजो एरिया, राइट, चकमा ट्राइब, चकमा एरिया, ये सारे एरियाज में मत जाओ क्योंकि यहाँ पे ये जो ट्राइबल्स हैं इनके लिए वैसे ही बहुत कम फैसिलिटीज हैं. तुम आओगे, देयर बी मोर माउथ टू फीड, वेरी वेरी बैड फॉर अस. सो डोंट डू इट. यू वॉन्ट टू गेट सिटीजनशिप, दीज पीपल डोंट बी हियर. दैट्स व्हाट द एक्सेप्शन इज एंड द लॉजिक इज लेस रिसोर्सेज. अच्छा बेटा, तो हमने क्या किया है, हमने कमीशन किया है एक इंडियन नेवल शिप को. नाम क्या है? INS जटायु. और कहां पे किया है? मिनिकॉय आइलैंड्स में किया है, इन लक्षद्वीप. अब पहली बात, ये हमारे देश का इन लक्षद्वीप ये सेकंड नेवल बेस है. द फर्स्ट नेवल बेस वाज INS द्वीप प्रक्षक. That was in Kavaratti and it was commissioned in 2012. This is in the Minicoy Islands and this is INS Jatayu. अगर Minicoy Island के बारे में बात करें, बड़ी precarious सी इसकी location है जहाँ पे maritime pollution बहुत ज़्यादा होगा because बहुत सारी ships आती जाती हैं. So it is at the intersection of the sea lines of communications like the 8-degree channel. What is the 8-degree channel? It separates Indian Minicoy Islands from the Maldives. और आपको पता है अभी Maldives थोड़ा सा प्रो चाइना होने लगा है, सो वी ऑब्वियसली नीड टू गो एंड डू अ पेट्रोलिंग ऑल्सो ओवर देयर. एंड ऑल्सो 9-degree चैनल, विच इज द चैनल दैट सेपरेट्स मिनिकॉय फ्रॉम द लक्षद्वीप. सो दैट इज वॉट इज INS जटायु. काइंडली कीप दिस इन माइंड, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. अच्छा, नेशनल न्यूज में और क्या है? तो कर्नाटका और राजस्थान ने सबसे पहला क्रिटिकल मिनरल ऑक्शन किया है. ना व्हाट आर क्रिटिकल मिनरल्स? नाम से पता चल रहा है, ऐसे मिनरल्स जो हमारे देश की प्रगति के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है. कितने हैं? 30 हैं. किसने आइडेंटिफाई किया? इन द ईयर 2023 दिस वाज आइडेंटिफाइड बाय द मिनिस्ट्री ऑफ माइंस अंडर, मतलब एक कमिटी थी अंडर द चेयरमैनशिप ऑफ डॉक्टर वीना कुमारी देरमल, जिन्होंने कितने सेट ऑफ क्रिटिकल मिनरल्स आइडेंटिफाई किए? 30. एंड बेटा, इनके लिए मोस्टली वी आर डिपेंडेंट ऑन इम्पोर्ट्स एंड मोस्टली दोज इम्पोर्ट्स आर फ्रॉम चाइना, तो वी रियली रियली रिक्वायर देम. तो अभी हम इनका क्या कर रहे हैं? क्रिटिकल मिनरल का ऑक्शन कर रहे हैं, प्राइवेट प्लेयर्स को भी बुला रहे हैं बिकॉज वी रिक्वायर मोर ऑफ इट. सेकेंडली,
In the year 2023, we also became a part of the Mineral Security Partnership. This is led by US and it consists of 13 countries and the European Union. We became the 14th member of it. And mind you, every other is a developed country. Ours is the only developing country which is a part of it. And all of them believe we can't be dependent on China for these things. We need to figure it out ourselves. So isme lithium triangle, vanadium, bahut sari cheeze aayengi. Again, a dedicated video for that. But for now, kaun se do states ne ye kiya hai? Karnataka and Rajasthan. फिर हमारी ट्राई सर्विसेज की सबसे बड़ी एक्सरसाइज हुई है भारत शक्ति एक्सरसाइज, कहाँ पे हुई है? पोखरान राजस्थान में. लेफ्टिनेंट जनरल अनिल चौहान द CDS वाज आल्सो अ पार्ट ऑफ इट एंड ऑफ कोर्स मेनी मेनी अदर डिग्नेटरीज. इनफैक्ट आगे जाके एक हम न्यूज पढ़ेंगे, तेजस का सबसे पहला एक्सीडेंट हुआ है नियर जैसलमेर. इट इज सेड दैट तेजस वाज यू नो गोइंग टू पार्टिसिपेट ओवर हियर ओनली. तेजस इज द लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट. And okay, so this is integrated tri-services, firepower and maneuverable exercise. माने हम लोग ये दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि हम कैसे एक दूसरे के साथ कोऑर्डिनेट कर सकते हैं. कहाँ पे हुआ है? पोखरण में. Then this is very important. We have made a free, you know, so the name of the agreement that we have made is, we'll talk about that later. We made it with European Free Trade Association. तो European Free Trade Association आज क्या है कि हर एक शब्द दो दो बार लिखा हुआ है, बहुत बढ़िया है. चलो दो दो बार पढ़ोगे, दो दो बार लिख लोगे, लर्न भी हो जाएगा. सो यूरोपियन फ्री ट्रेड एसोसिएशन में कौन सी कंट्रीज हैं? चार हैं. चारों की चारों नॉन यूरोपियन यूनियन कंट्रीज हैं और चारों का नाम हमारे लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट. और ये EFTA कब बना? 1960 में बना. और इसमें से सबसे ज़्यादा हमारा ट्रेड किसके साथ है? स्विट्जरलैंड के साथ है, उसके बाद नॉर्वे के साथ है. इनफैक्ट स्विट्जरलैंड के साथ तो हमारा ट्रेड डेफिसिट है. ठीक है, सो द नेम ऑफ द अग्रीमेंट कैन बी योर होमवर्क, राइट? व्हाट इज द अग्रीमेंट एंड द लॉजिक इज दैट नाउ वी आर गोइंग टू डू फ्री ट्रेड. फ्री ट्रेड का मतलब क्या है? लेस रिस्ट्रिक्शंस. लेस रिस्ट्रिक्शंस आएंगी, बहुत ज़्यादा ट्रेड होगा तो देखते हैं डेफिसिट और डेफिसिट बन जाएगा कि सरप्लस में कन्वर्ट हो जाएगा. बट दीज फोर कंट्रीज का नाम इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फॉर अस. लेट्स गो अहेड. द नेक्स्ट वन इज दिस सुपर कूल मिसाइल दैट हैज बीन टेस्टेड राइट नाउ. इट इज कॉल्ड द अग्नि 5 मिसाइल. इसने ना एक MIRV टेक्नोलॉजी यूटिलाइज की है. इसका फुल फॉर्म आपका होमवर्क. तो हुआ क्या है कि हम लोगों ने एक इंटरकॉन्टिनेंटल मतलब जिसकी रेंज 5000 से ज्यादा है, बैलिस्टिक मिसाइल बनाई है. डेवलप किसने की है? DRDO ने डेवलप की है. और मतलब दिस इज बेसिकली विद अ प्रेसिंग वन बटन वी विल बी एबल टू अटैक मल्टीपल टारगेट्स एट मल्टीपल लोकेशंस, मल्टीपल रेंजेस. सो आई मीन इट्स सॉर्ट ऑफ डैम कूल, राइट? सो वी हैव दिस एंटायर अग्नि सीरीज, सो यू कैन कीप इट इन माइंड. अग्नि 1, 2, 3, 4, 5 ये वाली होगी. एक अग्नि प्राइम भी है जिसकी यू नो बैलिस्टिक मिसाइल्स हैं. सारी की सारी, ऑल ऑफ देम आर बैलिस्टिक मिसाइल्स. सो इज दिस वन. बट रेंज में डिफरेंस है. सो मोर देन 700, 2000 टू 3500, मोर देन 3000 एंड दिस इज ऑल्सो न्यूक्लियर केपेबल, द अग्नि प्राइम. ठीक है, लेट्स गो अहेड. यही तेजस के बारे में मैं बात कर रही थी जो क्रैश हो गया नियर जैसलमेर. ये पहली बार हुआ है. दिस इज द फर्स्ट सच इंसिडेंट्स एंड मैन्युफैक्चर्ड बाय हिंदुस्तान एरोनॉटिकल लिमिटेड. वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फॉर अस. एंड इनफैक्ट यू नो द इंडियन एयरफोर्स हैज ऑल्सो मेड लाइक अ लॉट ऑफ कॉन्ट्रैक्ट्स कि हमें और ऐसे तेजस एयरक्राफ्ट चाहिए. MiG-21 इफ यू रिमेंबर वो यूज टू बी कॉल्ड द फ्लाइंग कॉफिन. आई एम नॉट रिलेटिंग द टू ऑफ देम ऑफ कोर्स, बट दिस इज वन वेरी अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट बिकॉज टिल नाउ इट हैड यू नो नो सच एक्सीडेंट्स हैड एक्चुअली टेकन प्लेस. So it is the lightest and the smallest multi-role supersonic fighter aircraft. And HAL ke chairman kaun hai? CB Anant Krishnan. Isko abhi chhod do, ye hum log next slide mein karenge. So this is Tejas near Jaisalmer. Let's go ahead. The next one is about the Apache helicopters. ये क्या है? अपाचे हेलीकॉप्टर्स कहाँ से हमने लिया है, प्रोक्योर किया है? बोइंग फैसिलिटी इन एरिजोना. इनका टेक्निकल नाम क्या है? AH-64E अपाचे. All weather capability, high agility, survivability, precision targeting in hostile airspace, right? So all the good things together.
Why is it in news? It is in news because of the fact that in Jodhpur, we have raised the first unit that will operate the Apache helicopter. So that is that. Right? वैसे तो हमने induct 2019 में ही कर लिया था, लेकिन पहली unit बनाई है which will use these particular helicopters कहाँ पे? जोधपुर में. फिर आगे बढ़ते हैं. द नेक्स्ट थिंग इज विद रिस्पेक्ट टू द पाम ऑयल. पाम ऑयल इज एन एडिबल ऑयल विच इज यूटिलाइज इन अ लॉट ऑफ प्लेसेस. सम पीपल थिंक इट इज वेरी वेरी अनहेल्दी, बट द पॉइंट इज इट इज द मोस्ट यूटिलाइज एंड वी इम्पोर्ट मोस्ट ऑफ इट. सो इंडिया बहुत ज्यादा इम्पोर्ट करता है और इंडोनेशिया मलेशिया 90% प्रोड्यूस करता है, जिस वजह से हम लोगों ने अरुणाचल प्रदेश में इंडिया का पहला इंटीग्रेटेड ऑयल पाम प्रोसेसिंग यूनिट शुरू किया है. एंड दिस हैज बीन स्टार्टेड बाय 3F ऑयल पाम. ठीक है, इसके अलावा एक एशियन ऑयल पाम अलायंस भी हमने बनाया था बिकॉज एशियन कंट्रीज इम्पोर्ट अ लॉट ऑफ इट एंड इंडिया इम्पोर्ट्स द मोस्ट आउट ऑफ इट, राइट? सो दिस इंक्लूड्स इंडिया, पाकिस्तान, श्रीलंका, बांग्लादेश एंड नेपाल. सो ये आपने दिमाग में रखना है, ये अरुणाचल प्रदेश में बना है. बाकी बेटा एक यूरोपा क्लिपर मिशन नासा का है, जहाँ पे वो जुपिटर के आईसी मून यूरोपा को जाके पढ़ेंगे, देखेंगे वहाँ पे इंसान रह सकते हैं कि नहीं. इट इज़ वन ऑफ द मोस्ट हैबिटेबल यू नो सेलेस्टियल बॉडी दैट देयर इज, एंड सो दे आर ऑल्सो गोइंग टू सेंड अ मैसेज इन द बॉटल. मे बी वी फाइंड द एलियंस आफ्टर ऑल. देन इज देयर इज दिस कंपनी विच इज अ पायनियर इन ब्लू इकोनॉमी, C6 एनर्जी. दे हैव लॉन्च्ड वर्ल्ड्स फर्स्ट लार्ज स्केल मैकेनाइज्ड ट्रॉपिकल सीवीड फार्म. सीवीड ऐसे पॉपुलैरिटी ले रहा है क्योंकि वो ऐसे टाइप के इनपुट, मतलब ऐसी इतना बढ़िया सोर्स है जो कि रिन्यूएबल इन नेचर है, जो कि रिप्लेस कर सकता है नॉन रिन्यूएबल नेचर के सोर्सेज को. सो हेंस यू नो उसकी फार्म बनाया गया है, राइट? एंड कहाँ पे? इंडोनेशिया में. किसने किया? C6 एनर्जी. देन इज EU हैज़ फाइंड एप्पल. सो एप्पल क्या करता है ना, जो भी लोग एप्पल के प्रोडक्ट्स यूज़ करते हैं वो एप्पल म्यूजिक ही दिखाता है. सो इवन इफ यू हैव टू बाय स्पॉटिफाई फ्रॉम यू नो इट्स एप स्टोर, इट टेक्स लाइक अ ह्यूज कमीशन फ्रॉम इट. सो स्पॉटिफाई इज लाइक कि यार हम लोगों को तो कोई फिर पैसा देगा ही नहीं एप्पल प्रोडक्ट वाला, वो तो एप्पल म्यूजिक को ही देते होंगे. सो दिस इज लाइक एन अनफेयर एडवांटेज दैट दे आर गेटिंग एंड विच इज वाई दे हैव बीन यू नो दे हैव बीन फाइंड बाय द यूरोपियन यूनियन. दिस इज अंडर द अलेजेड एंटी ट्रस्ट वायलेशंस एंड अब्यूज ऑफ इट्स डोमिनेंट मार्केट पोजिशन. फाइन. And finally, we have two things from sports. One is Kushmeni. He has become the first Indian to get a pole position in the F2 Saudi Arabian Grand Prix. पोल पोजिशन इज कि अगर क्वालिफायर्स में आपने बहुत बढ़िया किया है तो आपको सबसे पहला टर्न मिलेगा वहाँ पे एंड कुछ दो एक्स्ट्रा पॉइंट्स भी मिलते हैं. F2 और F1 में क्या डिफरेंस है? जैसे F2 में सारी गाड़ियाँ सेम होती है, F1 में द प्लेयर एंड द कंपनी कैन मेक देयर ओन कार, सो ऑब्वियसली दे बिकम बेटर. Right, so and then there are many other differences. This is one of them. This is also important. Many he drives for Invicta Racing. And the final thing for today is from the field of sports, which is the football tournament, Santosh Trophy, jahan pe kaun jeeta? Services. They beat Goa. Hai na? This is the 7th time that they have won. And maximum kisne win kiya hai? West Bengal ne 32 times. This is started in 1941. आप मेरे को बताएंगे कमेंट सेक्शन में कि ये हुआ कहाँ था, वेयर वॉज द लोकेशन. सो दैट इज दैट फ्रॉम माई एंड फॉर दिस पर्टिकुलर वीक्स करंट अफेयर्स. होप यू फाउंड दिस वीडियो इन्फॉर्मेटिव. इन केस यू डिड, काइंडली लाइक द वीडियो एंड सब्सक्राइब टू आवर चैनल. थैंक यू वेरी मच.